शिट यार, ये डिशवॉशर लेके मैं पछता रहा हूँ। दोस्तों, करते हैं इस डिशवॉशर की अनबॉक्सिंग। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये है हमारा डिशवॉशर जो कि सिल्वर कलर का है। देखिए डिशवॉशर के साथ हमें क्या क्या मिलता है। सबसे पहले तो यहाँ पर सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं कि आपको किस टाइप की अपनी डिश वॉश करनी है, क्या उसमें आपको किस टाइप का सोप्स डालनी है, कितनी देर चलेगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस डिश वॉशर के साथ छोटी सी बुकलेट मिली है और मिली है कुछ फिनिश के प्रोडक्ट जिसमें कि रिंस एड और सॉल्ट है। ये फनल है इसकी। इसके बैक में ये हो गया हमारा आउटलेट पाइप, इनलेट पाइप और इसका कॉर्ड। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये हमेशा 15 एम्पियर पे ही चलेगा, तो इसके लिए आपको पावर आउटलेट चाहिए। तो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ, यहाँ पे इसकी माइडिया की बैजिंग है, इसकी कुछ इंफॉर्मेशंस वगैरह यहाँ पे मेंशन्ड है, सीरियल नंबर्स वगैरह। तो दैट्स इट, हमारी डिशवॉशर में बस यही सब था। चलिए अब फटाफट से इसे इंस्टॉल करवाते हैं और उसके बाद हम आपको देंगे इसका एक डेमो। हमारा डिशवॉशर इंस्टॉल हो गया है, तो चलिए इसे इस्तेमाल करते हैं। इसे इस्तेमाल करने से पहले हमें इसमें डालना होता है सबसे पहले सॉल्ट। ये आपका घर वाला सॉल्ट नहीं होता है, इसका सॉल्ट अलग से आता है जो कि मैंने पहले से ही मंगा के रखा हुआ है। सॉल्ट डलता है यहाँ पे, इसके साथ एक फनल भी आती है जिसके थ्रू आप आसानी से इसमें सॉल्ट डाल सकते हैं। इसमें काफी क्वांटिटी में सॉल्ट डलता है। इतना सॉल्ट डालने के बाद इसमें हमें पानी भी डालना होता है। सॉल्ट और पानी डल चुका है, अब हम ढक्कन को वापस बंद करते हैं। सॉल्ट हमारा डल गया है। इसके बाद इसमें दूसरी चीज चलती है, ये रिंसिंग। ये आपके बर्तनों की शाइन के लिए जरूरी होता है। इसके बाद तीसरी चीज चलती है इसमें, डिश वाटर डिटर्जेंट। इसे करने के बाद हमें इसे बंद करना है। तो अब तीनों चीजें इसमें जा चुकी है, हम इसमें बर्तन लगाएंगे। तो हमारे दिल्ली से कुछ फ्रेंड्स आए थे, इसमें हमारे यहाँ पे बर्तन को ज्यादा ही हो गए हैं, बट और हमें हाथ से नहीं मांजने, वरना तो बहुत टाइम लग जाता है इसमें। प्लेट्स के लिए यहाँ पे स्पेशल ग्रूव्स दिए हैं, आप उसमें प्लेट्स फंसा सकते हैं। बड़े यूटेंसिल जैसे कुकर, कढ़ाई के लिए ये पीछे, अगर आपके पास बड़े यूटेंसिल्स नहीं है तो आप इन्हें खड़े करके और प्लेट्स फंसा सकते हैं, वरना कुकर कढ़ाई यहाँ पे रख सकते हैं। इसके साथ ये बास्केट आती है जिसमें कि आप अपने नाइफ, स्पून, फोर्क आसानी से इसमें फंसा के यहाँ पे इसे लगा सकते हैं। उसके बाद इन चीजों के लिए यहाँ पे ये बना हुआ आता है। मग्स वगैरह के लिए यहाँ पे ग्रूव्स बने हुए, तो आप आराम से यहाँ पे अपने मग्स फंसा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, हमेशा कोई भी यूटेंसिल उल्टा करके रखें, वरना उसमें पानी इकट्ठा हो जाएगा। ग्लास वाले यूटेंसिल पे बहुत अच्छे से साफ। दोस्तों, बर्तन हमारे सारे लग गए हैं, हम ग्रूव्स को बंद करेंगे। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि ग्रूव्स बंद करने के बाद नीचे जो ब्लेड्स हैं, वाटर ब्लेड्स, इनको घुमा के देखना है कि इससे कोई बर्तन टकरा तो नहीं रहा है। ऐसे ही हमें नीचे वाले ब्लेड के साथ भी करना है, क्योंकि अगर इसमें कोई डैमेज होता है बर्तन की वजह से, तो ये कंपनी आपकी इसकी क्लेम में नहीं आएगा, वारंटी में। सब हमें इसे बंद करना है। यहाँ पे देखिए सारी सेटिंग्स लिखी हुई है कि आपको किस मोड में चलाना है। पानी का सप्लाई ऑन करते हैं, पावर ऑन करते हैं। उसके बाद यहाँ से हम इसे स्टार्ट करेंगे। यहाँ से हमें इसके मोड को सिलेक्ट करना है। मैं इसे अभी T1 पे चलाऊंगा।
उसके बाद यहाँ से हम इसे स्टार्ट कर लेंगे। अब आप देख रहे हैं कि इसमें लिखा हुआ आ चुका है 2 hours and 50 minutes। इतने टाइम बाद हमारे बर्तन धुल के तैयार हो जाएंगे। तो हमारे बर्तन धुल गए हैं सारे। देखते हैं दोस्तों कैसे धुले हैं। और एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूँ, जब यहाँ पे बर्तन धुल जाते हैं तो यहाँ पे एंड लिखा हुआ आता है, लेकिन वो बहुत ही कम समय के लिए आता है। तो दोस्तों देखते हैं हमारे बर्तन कैसे धुले हैं। ओह, एकदम गरम गरम। ये एंड में स्टीम से साफ करता है तो आपके बर्तन एकदम स्टेबलाइज होके निकलते हैं। देखिए दोस्तों कितने अच्छे से इसने चमका दिया है बर्तन को। ये बर्तनों में अलग टाइप की शाइन डाल देता है। हमारे ग्लासेस भी देखिए एकदम एक अलग ही शाइन आ गया। ग्लासेस और बाउल्स में बास्केट है जिसमें अपने स्पून और नाइफ और फोर्क्स वगैरह डाल सकते हैं। कुकर भी देखिए हमारा बिल्कुल एकदम साफ हो गया है। नीचे वाली रैक में देखते हैं। देखिए दोस्तों हमारी प्लेट्स वगैरह कैसी एकदम साफ होके निकली है। ये ग्लास के बर्तनों को बहुत अच्छे से साफ। आपने देखा कि इस डिशवॉशर से मेरी कितनी सारी मेहनत बच गई है, मेरा कितना सारा टाइम बच गया है। बस मुझे इसमें बर्तन डालने और वो धुल जाएंगे। मुझे यहाँ पे खड़े होकर धोने की जरूरत नहीं है, तो मेरे पास बहुत सारा टाइम बचेगा। इस टाइम को मैं यूटिलाइज करूंगा। आपसे मैं गेम्स खेल सकता हूँ, मैं फ्रेंड्स के साथ आउटिंग कर सकता हूँ और अपनी लाइफ और अच्छे से। रुको जरा, सब्र करो। अजी सुनते हो, जो इतना टाइम बच गया है तुम्हारे पास, अब उसमें झाड़ू पोछा तुम ही करोगे। शिट यार, ये डिशवॉशर लेके मैं पछता रहा हूँ। झाड़ू पोछे करने से अच्छा तो बर्तन मांजना ही था।